हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूं कि बढ़िया होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो अभी मैं हूं अभी घर में। तो चलिए आज के ब्लॉग को स्टार्ट करते हैं। तो अभी मैं आप लोग को बताना चाहता हूं कि घर के बगल में क्या तो चल रहा है। तो उसका सुबह से साउंड आ रहा है मेरे पास। तो मैं मतलब कि पढ़ाई कर नहीं पा रहा हूं, तो थोड़ा सा साउंड प्रॉब्लम है। तो चलिए आप लोगों के साथ ब्लॉग में बनल रही है। और मैं देख सकते हैं कि अभी बेड में बैठा हुआ हूँ और ठंड बहुत ज़्यादा है हमारे तरफ। झारखंड में बहुत ज़्यादा ठंड लग रही है। तो आप लोग भी ठंड से बचिए, क्योंकि ठंड लग जाएगा तो आप लोग वीडियो कैसे देखेंगे। तो ठंड से बच कर रहिएगा। चलिए मैं कर रहा हूँ यहाँ पर टाइपिंग, आप लोग को दिखाता हूँ। अभी बेड में बैठ कर यहाँ पर टाइपिंग मार रहे थे। तो आप बोलेंगे यहाँ पर कीबोर्ड है तो कैसे टाइपिंग मार रहे हैं। तो कीबोर्ड से टाइपिंग मार रहे हैं। अब तो स्क्रीन कहाँ है। तो स्क्रीन यही है जो आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं फ़ोन पर। तो फ़ोन से ही स्क्रीन बना दिए फ़ोन को। और यहाँ पर मतलब टाइप मारते हैं ना, तो जो भी मतलब लिखते हैं तो इस फ़ोन पर दिखाई देता है मुझे। तो आप लोग को देखकर हैरान हो जाएंगे। देख सकते कि वायर कैसे आ रहा है। देख सकते इधर वायर मेरा फ़ोन में आ रहा है। आप लोगों ने देखा कि मैं टाइपिंग मार रहा था, तो मैं सोचा चलो ब्लॉग को स्टार्ट किया जाए और आप लोग को दिखाया जाए कि मैं कैसे टाइपिंग मारता हूँ। और टाइपिंग स्किल जो होता है ना, वो स्पीड कर रहे हैं हम। मतलब कि अभी तक तो फ़ोन में ही टाइपिंग मारते थे। मतलब कि जैसे कि फ़ोन का कीबोर्ड होता है ना, उसमें टाइपिंग मारते थे। अब यहाँ पर मतलब टाइपिंग मारे, क्योंकि लेंगे अभी लैपटॉप। तो लैपटॉप लेंगे तो उससे बेहतरीन वीडियो भी एडिट होगा और उससे थंबनेल भी बनाएंगे। इसलिए लैपटॉप लेंगे तो उसके लिए तो टाइपिंग स्किल तो बहुत स्पीड होना चाहिए। तो इसीलिए टाइपिंग यहाँ पर सीख रहे हैं। टाइपिंग मारने के लिए कितना स्पीड होता है, तो अभी मेरा स्पीड होता है 18-19 की स्पीड मार देते हैं। तो वहीं सीख रहा है कितना की स्पीड हो जाए। सोच रहा है कि थोड़ा बहुत स्पीड हो जाए ना, मतलब 30-32 हो जाएगा स्पीड 1 मिनट में, तो आराम से मतलब कि हो जाएगा। इसलिए वहीं सीख रहा है थोड़ा सा बहुत मारने के लिए। तो कीबोर्ड लाए थे तो इसी से मार रहे। तो चलिए अभी कुछ कहीं जाएंगे घूमने के लिए, तो आप लोग को लेके जाएंगे। तो सो फ्रेंड्स, अभी मैं आया हूँ इधर मतलब कि गार्डन तरफ। तो इधर है अमरूद का पेड़। मैं अमरूद तोड़ के अमरूद खा रहा हूँ। अगर आप लोग को भी खाना है तो आइए जल्दी से। इधर बगल में है लोग, आंटी लोग मतलब देखेंगी तो बोलेगी हाँ मैं खा रहा हूँ अच्छा सा। बहुत हुआ का है अमरूद, ये लोग को डर नहीं, आप ना खा रहे हैं। तो कैसा है मैं बोल भी नहीं पा रहा हूँ। वो और लोग के पास आवाज जाएगा ना, तब बोलेगा लोग को वीडियो बना रहा है। और लोग जलता है वीडियो बनाने से, नहीं मना करता है लोग। इसीलिए और लोग का मैं नहीं बोलता हूँ कोई कि मैं वीडियो बना रहा हूँ। इधर देख सकते हैं कि कैसा हरा भरा है पूरा। देखिए पूरा हरा भरा। आप लोग को चारों तरफ दिखाए। और मेरे सामने जो है वो अमरूद का पेड़ है। अभी आप लोगों ने देखा कि मैं गार्डन में आकर मतलब कि अमरूद खा रहे थे। अभी भी मुझ चल ही रहा है। तो मैं आप लोग को दिखाया कि मैं मतलब कि गार्डन में आकर कैसे अमरूद खा रहा हूँ, कहाँ पर खा रहा हूँ। तो ये सब मतलब कि जेन्युइन है, सब कोई करते रहता है। तो मैं दिखा दिया आज। तो चलिए ब्लॉग में बने रहिए, आप लोग देखते हैं और क्या क्या करते हैं। सो फ्रेंड्स, अभी यहाँ से मैं चल जा रहा हूँ, घर जा रहा हूँ अपने घर, यानी कि यहाँ से मतलब दूर जा रहा हूँ। मतलब सब लोग देखेगी तो बोलेगी, और मम्मी भी है पास में, इसीलिए मैं जा रहा हूँ। सो फ्रेंड्स, अभी आप लोग को बात बताना था एक, जो मैं प्रैंक किया था ना, वो प्रैंक वीडियो जिस लड़का पर मैं किया था, वो मतलब कि ऐसे ही शॉर्ट वीडियो बनाते रहता है। तो अपने वीडियो पर मतलब कि डाल दिया है।
मतलब कि अपने चैनल पर डाल दिया है। तो एक तरह का उसका भी चैनल हो चुका है। तो उसको चैनल का लिंक हम डाल दे रहे हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जाकर उसको सपोर्ट थोड़ा सा दिखा दीजिएगा। और उसका उदित ब्लॉग्स करके चैनल का नाम है, तो लिंक है डिस्क्रिप्शन में, जाकर चेकआउट कर लीजिएगा। और अभी आप लोगों ने ये ब्लॉग को देखा होगा, ब्लॉग अच्छा लगा है तो लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, क्योंकि इधर नॉइस चल रहा है तो ब्लॉग पूरा अच्छा से कर नहीं पा रहा हूँ। तो यह वीडियो कैसा लगा ये कमेंट करके बताइएगा, और थोड़ा सा भी अच्छा लगा होगा ना तो लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और इमेजिंग ब्लॉग देखने के लिए मैं क्या करता हूँ क्या नहीं, मैं डेली लाइव ब्लॉग आप लोग को देखने को मिलता है, तो सब्सक्राइब कर लेना इसके लिए। ठीक, थैंक यू सो मच।